अमेठी में आवारा कुत्ते ने मचाया तांडव। पिछले 3 दिनों में लगभग 15 से अधिक लोगों को घायल कर दिया। आज सुबह कुत्ते ने एक बच्चे, एक बुजुर्ग और एक वयस्क को घायल कर दिया। तीनों इलाज के लिए जब सीएससी जामो गए तो गंभीर अवस्था में घायल बच्चे को जिला अस्पताल से इलाज के लिए रेफर कर दिया गया। नाराज ग्रामीणों ने पीट कर पागल कुत्ते को मार गिराया है। पूरा मामला जामो थाना क्षेत्र के लालपुर शाहपुर का है। अमेठी से नाउ 44 के लिए राजेश सोनी की रिपोर्ट।